हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप? होप यू ऑल आर फाइन। आज के इस वीडियो में मैं आपको अपडेट दूंगा रिगार्डिंग FCLA रिजल्ट और टाइपिंग के बारे में। पहले मैं बात करता हूँ रिगार्डिंग असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के बारे में। आप लोगों को पता है 16 अक्टूबर को एग्ज़ाम है लाइव स्टॉक वेटरनरी असिस्टेंट का। तो आप ये मान के चले ये एग्ज़ाम ख़त्म होते ही आपको नोटिस आ जाएगी। किसके लिए? टाइपिंग के लिए, फॉर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए। और मुझे लग रहा है अक्टूबर में बहुत कम चांसेस है टाइपिंग को। और आप ये एक्सपेक्ट कर लेना नवंबर में टाइपिंग और रिटन दोनों हो जाएंगे। नाउ अब हम बात करते हैं FCLA के रिजल्ट के बारे में। इतना डिले क्यों हो रहा है? एग्ज़ाम को ख़त्म हुए 1 मंथ से ज़्यादा टाइम हुआ है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये भी है, इस एग्ज़ाम में ऑलमोस्ट 3K के अराउंड स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे। एक तो इन्होंने इतना टाइम लिया और एग्ज़ाम में बहुत कम बच्चे अपीयर हुए थे, तो इतने टाइम में रिज़ल्ट आना चाहिए था। तो इनकी तरफ से क्यों डिले हुआ है ये? तो हम देखते हैं यहाँ रिसेंटली, पहले जो रिसेंटली एक नोटिस आई है, मोड ऑफ सिलेक्शन फॉर रिक्रूटमेंट टू नॉन टीचिंग पोस्ट्स। तो जो ये सुकास्ट है ना, इनको पहले ये क्लियर ही नहीं था कि हम रिटन पे टेस्ट सिलेक्शन लेंगे या वाइवा भी। अब इन्होंने यहाँ पे क्लियर मेंशन किया है, जो भी लेवल 5 तक के पोस्ट्स है उनको क्या सिर्फ रिटन टेस्ट पे ही सिलेक्शन लेनी है हमें। इट मीन्स दैट जो FCLA है या लाइव स्टॉक वेटरनरी असिस्टेंट है या टाइपिस्ट कम असिस्टेंट कम टाइपिस्ट है, इनको सिर्फ इनकी जो सिलेक्शन हो जाएगी ना वो रिटन टेस्ट पे हो जाएगी। तो ये रूल्स नहीं थे, इसकी वजह से भी डिले हो सकता था जो हुआ है। और जो दूसरा पॉइंट है रिगार्डिंग वाई डिले, इसके लिए और एक पॉइंट है जो मुझे इन्हीं एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से क्लियर हुआ था कि रिसेंटली सुकास्ट के UG और PG एग्ज़ाम्स रिज़ल्ट आउट हुए थे। आपको पता है उनके जो UG और PG एग्ज़ाम्स थे ना सुकास्ट के, उनके रिज़ल्ट आउट हुए थे। और उनकी आजकल काउंसलिंग चल रही है। क्या चल रही है? काउंसलिंग चल रही है। एडमिनिस्ट्रेशन उसी में लगी है। जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है ना वो उसी में लगी हुई है, काउंसलिंग के मतलब उसी में लगी हुई है। और सुकास्ट पहली बार इतनी बड़ी रिक्रूटमेंट कर रहा है, जैसे FCLA बाकी बहुत सारे। तो यही वजह है कि इनको अब टाइम लग रहा है। तो आपको और मैं बताता हूँ कि दैट आई एम गेटिंग अ नंबर ऑफ कमेंट्स रिगार्डिंग FCLA रिजल्ट। तो आई हैव ऑल्सो कॉन्टैक्टेड डिफरेंट सोर्सेज। कोई बोलता है कंट्रोलर से बात करो, कोई बोलता है रजिस्ट्रार से। तो एग्जैक्ट डेट कोई नहीं देता है कि रिज़ल्ट कब आएगा, ये कोई नहीं बता देता है हमें। तो आप लोगों को मैं यहाँ पे बताता हूँ कि रिज़ल्ट तो आना ही है, चाहे 1 मंथ के बाद या एक से ज़्यादा, मगर ऑलमोस्ट इसी मंथ में आ जाएगा। आप लोगों को बस ये काम करना है, आप लोगों को कांटेक्ट करना है इनके साथ रिगार्डिंग रिज़ल्ट्स के बारे में, ताकि ये मजबूर हो जाए रिज़ल्ट निकालने पे। तो ये था अपडेट रिगार्डिंग FCLA रिज़ल्ट और असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के बारे में। थैंक यू ऑल।